Yes, students, we were learning about the share of deceased partners, profit. I must write it here, profit. Partners' share of profit, okay, it was right. This is calculation of deceased partner's share of profit on the turnover basis. Turnover basis means in these cases, he will be giving you sales. So sales ko base banake we will be calculating firm's profit and then we will be calculating our deceased partner's share of profit. So let's see how it is being calculated. We have first few illustrations are related to simple calculation of profit. जहां पे वो आपको प्रॉफिट देता है कि उस साल में कितना है या पिछले सालों के प्रॉफिट को एवरेज बना के आपने प्रॉफिट निकालना होता है. बट हियर बाय ही विल बी गिविंग यू समथिंग एक्स्ट्रा. लेट्स सी हाउ ही हैज फ्रेम्ड द क्वेश्चंस. यस, इट्स ऑन पेज नंबर 7.9 वेयर बाय ही मेड द टॉपिक एस्टिमेशन ऑफ प्रॉफिट. एवरी टाइम ही राइट्स अ एस्टिमेशन वर्ड. व्हाई? बिकॉज वी आर एस्टिमेटिंग द प्रॉफिट एंड इट हैज नॉट येट बीन कैलकुलेटेड एक्चुअली. As the date of death is not certain, any time during the year he may die, she may die. In that case, we have to estimate our profit. So whenever the word estimate comes, it means that you will be debiting profit and loss suspense account in case of profit. And in case there is a loss, then you will be crediting P&L suspense account. Suspense word आपको याद रखना है in order to give the share of profit to the partner. We will directly see example number 6. So we were having three partners in this case. A is to B is to C, 2 is to 2 is to 1. B is dying students, and the DOD means date of death is 30th June means 6 month. मैंने बोला था ना तब भी कि he must tell us in the question when the accounts are being closed. So he is telling us the accounts are being closed on 31st March every year. It means कि April, May and June. सारी calculation हम 3 months की करेंगे. The man was or Mr. B was there in the firm for 3 months from April to 30th June. Then he gives us sales. Sales de rakhi hai usne 3 lakh ki. He said 1st April 21 se leke 30th June. Dekhna data kis tarah se provide kar raha hai. Means 3 mahino ki sale. Ye pure saal ki hai. 3 mahino ki sale hamari 1 lakh thi. Hame isme se hi recording chahiye. And the profit for the year ended 30,000. ये पूरे साल का profit है. देखना मैं कैसे percentage निकालूंगी पहले. 30,000 profit है beyond 3 lakh. I am going to calculate net profit percentage. आपको सिखाया हुआ है ratio analysis में net profit percentage या net profit ratio you can say. 30,000 the firm was earning beyond 3 lakh sale. I'm multiplying it with 100. It comes to me 10%. It means कि profit की percentage पिछले सालों में 10% चल रही है. So इसने 3 महीने का हमें profit दे रखा, sorry sale दे रखी है. ये same percentage में उन 3 महीनों की sale के ऊपर apply करूँगी. So the profit earned for 3 months, 1 lakh is profit he himself is giving for 3 months. I am applying the net profit percentage over it, it comes to me 10,000. आपको नहीं लगता this profit is for the whole firm? I will be multiplying it with B share only. Time period से multiply नहीं करूंगी क्योंकि already ये 3 महीने का ही है. ठीक है, so let me calculate share of B's profit because B is dying. 10,000 into 2/5. So ये 2 पे गया 4,000. This question he can ask in 2 months. Calculation of profit to be paid to the deceased partner. Let's check. Yes. और साथ में वो पूछेगा एक नंबर में कैलकुलेशन होगी, एक नंबर में जर्नल एंट्री होगी. सो जर्नल एंट्री आप सबको पता है पी एंड एल सस्पेंस है बिकॉज आई एम एस्टिमेटिंग. आई एम रिपीटिंग द सेंटेंस अगेन. आई एम एस्टिमेटिंग इट. सो एंट्री वी विल बी पासिंग. यस, पी एंड एल सस्पेंस अकाउंट डेबिटेड टू बी कैपिटल. Firstly, we will be transferring everything to his capital account. From his capital account, we will be calculating the amount to be paid to his executor. So, his capital account, as usual, we will make like other partners. And whatever balancing figure will be, that we will be transferring to his or her executor's account. Okay? So, this thing you have to keep in your mind. This was sale basis.
फॉर द होल ईयर सेल, फॉर द होल ईयर प्रॉफिट ही वॉज गिविंग, दोनों की हेल्प से मैंने नेट प्रॉफिट की परसेंटेज निकाल ली, वही परसेंटेज मैंने उन तीन महीनों की सेल के ऊपर अप्लाई करी एंड आई कैलकुलेटेड व्हाट वाज डिजायर्ड इन द क्वेश्चन. सेवेंथ देखिए, सी सेवेंथ एग्जांपल. देखते हैं वहां पे डाटा कैसा प्रोवाइड किया उसने हमें. सो वी हैव थ्री पार्टनर्स, वीर, धर्म एंड करम आर थ्री पार्टनर्स. शेयरिंग इज 3:2:1. धर्म डाइट डन. डेट ऑफ डेथ इज बीइंग गिवन 30th September. अगर तो अकाउंट्स 31 मार्च को क्लोज होते होंगे, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, 6 महीने, ठीक है, जो भी कैलकुलेशन करेंगे, हमें 6 महीने का रिकॉर्ड चाहिए. पहले डेट ऑफ डेथ और ओपनिंग ईयर के साथ कंपैरिजन करके यू शुड कैलकुलेट द टाइम पीरियड फॉर विच ही और शी वाज विद द फर्म. अगली लाइन में लिख ही दिया उसने, अकाउंट्स आर बीइंग क्लोज्ड ऑन 31st मार्च एवरी ईयर. हमें पिछले साल की पूरी सेल दे रखी है, सेल्स ड्यूरिंग लास्ट ईयर, ईयर एंडेड 31st March 2020, दैट इज 6 लाख. अब मैंने बोला था कि 6 महीने का हमें रिकॉर्ड चाहिए, उसने खुद बोल दिया 6 महीने की सेल है, वो भी दे रखी है, तो हम खुद इसको टाइम वाइज रिड्यूस नहीं करेंगे बिकॉज ही इज प्रोवाइडिंग मी द डाटा फॉर दैट टाइम पीरियड. हाफ ही कर दिया भाई, अगर पूरे साल की 6 लाख है तो 6 महीनों की वो कहता 3 लाख है. डन. यस, अब की बार लॉस है, ठीक है, एक नया कॉन्सेप्ट आपको सिखा रहा है. इट इज नॉट असेंशियल दैट एवरी टाइम द डिसीज्ड पार्टनर विल बी गेटिंग द शेयर इन प्रॉफिट, समटाइम्स ही हैज टू सफर द लॉस इधर. तो इन्हीं 6 महीनों में लॉस है? नो, पिछले साल का पूरा लॉस दे रखा है. लॉस ड्यूरिंग द ईयर 31st March 2020, दैट इज 6000. हम लॉस की परसेंटेज निकालेंगे स्टूडेंट्स. 6000 लॉस है, बियॉन्ड 6 लाख 1% बनेगा मेरे को लगता है, और 10%. ओके, द लॉस इज नॉट 6000, इट इज 60000. आई मिसरेड इट. ठीक है, तो परसेंटेज निकालिए. परसेंटेज ऑफ लॉस, परसेंटेज लॉस इज इक्वल टू 60000 लॉस ऊपर रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन से डिवाइड करना होता है. रेशियो एनालिसिस में आपको सिखाया, एंड व्हाट इज द मीनिंग ऑफ रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, दैट इज सेल्स. 6 लाख इंटू व्हाट, 100, सो दैट कम्स टू अस 10%. This same 10% we will be applying for the sales of 6 months. It means कि अगर पूरे साल का loss 60,000 है तो 6 महीनों का loss 30,000 आएगा. Loss for 6 months. या loss percentage. Loss ही आएगा, percentage नहीं आएगा. कितना? 3 लाख into 10%. So, 6 महीनों का लॉस कितना है? 30,000. Who is dying? धर्म is dying. और धर्म का शेयर कितना है? शेयर ऑफ लॉस फॉर धर्म, पूरी फर्म का 6 महीने का लॉस 30,000 है, तो धर्म का कितना शेयर है? 2/6, 5 पे गया, 10,000. सो शेयर ऑफ लॉस धर्म इज सफरिंग दिस टाइम इज 10,000. हाउ मच? यस, 10,000 मैचिंग विद द बुक. अगर कोई एंट्री पूछे, लॉस के केस में कैपिटल डेबिट होगी, यू विल बी पासिंग द रिवर्स एंट्री इन दिस केस. धर्म्स, आई एम राइटिंग हियर, धर्म्स कैपिटल अकाउंट डेबिटेड. ही हैज नॉट आस्क्ड इट इन द क्वेश्चन, बट आई एम पासिंग फॉर यू. धर्म्स कैपिटल अकाउंट डेबिटेड टू P&L सस्पेंस अकाउंट. डन, दैट कम्स टू अस 10,000. सो अगेन वी एस्टिमेटेड इट. इफ वी एस्टिमेटेड इट, वी कांट ओपन P&L अप्रोप्रिएशन अकाउंट दिस टाइम. Right, we are opening a temporary account to transfer the estimated share of profit or loss to my deceased partner's executor. ठीक है, धर्म्स कैपिटल अकाउंट डेबिटेड टू P&L सस्पेंस अकाउंट. नेक्स्ट टॉपिक, ही इज रेफरिंग अबाउट गुडविल. ओनली 1 or 2 इलस्ट्रेशन आई विल डिस्कस विद यू, अदरवाइज द सेम टॉपिक वी हैव रेफर्ड इन आर रिटायरमेंट एज वेल. टेंथ करेंगे बिकॉज टेंथ में कंबाइंड है, वो शेयर ऑफ प्रॉफिट भी पूछ रहा है, शेयर ऑफ गुडविल भी पूछ रहा है. 10th illustration on page number 7.13. Same as of retirement, gaining partners are to be debited and the retiring partner we were crediting at the time of retirement, hereby
the deceased partner we will be crediting, because the deceased partner needs to get his share at the time of his death. Uske nominee uska goodwill mein se hissa demand karenge bhai. Theek hai? So let's begin. This is 10th illustration. Read the statement, date of death, opening year ke sath comparison karo, kitna time period banta hai. This is example number 10th. Ram, Ghanshyam and Vrinda are three partners. Their sharing is 4:3:1. So it comes to me 4/8, 3/8 and 1/8. Firm closes its books of accounts, that is an information for us, 31st March every year. On 1st February 17, Ghanshyam is dying. In between the year, lekin mera saal kab shuru hua hoga? 1st April 16 ko start hua hoga. Na ye February ka month hai mere paas, na ye March ka month hai mere paas. It means ki 10 mahine ki sari calculation hogi. Aur maine to end wale do month exclude kar diye na, ab April se जनवरी 31st तक काउंट कर लो. अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर और जनवरी. ठीक है, 9 यहां तक बने, 10. मैंने भी यही बोला, ओवरऑल मैंने कैलकुलेशन आसान कैसे बना ली. ही इज नॉट विद अस इन द मंथ ऑफ फरवरी, ही इज नॉट विद अस इन द मंथ ऑफ मार्च एंड आवर अकाउंट्स आर बीइंग क्लोज्ड ऑन मार्च. इट मींस कि फरवरी और मार्च वो हमारे पास नहीं था, पहले 10 महीने वो हमारे पास था. एवरी कैलकुलेशन आई विल बी मेकिंग फॉर 10 मंथ्स. एंड वन थिंग मोर, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये टॉपिक गुडविल का है, तो गुडविल में टाइम वाइज नहीं किसी को मल्टीप्लाई करना. ओनली शेयर ऑफ प्रॉफिट में, या इंटरेस्ट ऑन कैपिटल में, या इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग में, या सैलरी में, या कमीशन या बोनस में, हम लोगों ने टाइम पीरियड को कंसिडर करना है. गुडविल की कैलकुलेशन में कभी भी टाइम पीरियड को कंसिडर नहीं करना. सो एज इट इज अ केस ऑफ बोथ गुडविल एंड शेयर ऑफ प्रॉफिट, सो आई एम टेलिंग फॉर योर कन्वीनियंस दैट वी विल बी मेकिंग द कैलकुलेशन फॉर 10 मंथ्स. राइट, आगे चलिए. इसके जाने के बाद राम और वृंदा ने क्या डिसाइड किया कि हमारी रेशियो 1:1 होगी. क्योंकि ये गुडविल का टॉपिक है, इट इज माई प्रायर ड्यूटी टू कैलकुलेट गेनिंग रेशियो. सो हियर आई गो विद दैट. राम्स गेन, वो नहीं बोलेगा. आपको याद रखना है गुडविल के ट्रीटमेंट में एवरी टाइम इन द रिटायरमेंट केस, इन द डेथ केस, यू नीड टू कैलकुलेट गेनिंग रेशियो. सो न्यू रेशियो 1/2 -4/8, नो चेंज. ये भी तो 1/2 बनना है. सो दिस इज निल. व्हाट अबाउट वरिंदा? वरिंदा इज ओनली गेनिंग 1/2 -1/8, 8 एलसीएम, 4 -1. That is 3/8. ये तो निकालने की जरूरत ही नहीं थी, because the whole of the gain, who is taking? Varinda. तो 3/8 उसने लिखा, नीचे लिखा भी है आपके लिए solution में. Hence Varinda is only the gaining partner. It means कि entry बनेगी Varinda's capital account debited to Ghanshyam's capital, whatever share of goodwill we will be getting. ठीक है, तो देखते हैं Ghanshyam का goodwill का share कैसे निकलता है. हाँ, equal हो गया. Deed provided that on the death his share of goodwill is to be calculated half of the profit credited to his account, half of the profit credited to his account. To usko uska share hi milega. It means ki aapne share se bhi multiply karna hai. Aur during the previous 4 years uska share kitna hai? 3/8. Jitna uska share hai profit mein uska half kar dena, wo goodwill hai. Average nahi nikalni. करिए मल्टीप्लाई, सॉरी ऐड. 120 प्लस 82 लाख 240, 320 ये बन गया 160, ये बन गया 20,000. मेरे हिसाब से 60,000 है वैल्यू ऑफ गुडविल. यस डन, 60,000 ही है. आई एम रिपीटिंग द लाइन अगेन. हाफ ऑफ द प्रॉफिट ऑफ लास्ट 4 इयर्स क्रेडिटेड टू हिज अकाउंट. हिज अकाउंट मीन्स घनश्याम को जितना मिलता था. घनश्याम को पिछले 4 सालों में उसका शेयर ही तो मिला होगा, तो 4 सालों के प्रॉफिट को मैंने ऐड किया, उसका हाफ कर देना उसके शेयर का. तो मैंने शेयर से भी मल्टीप्लाई किया, हाफ से भी मल्टीप्लाई किया. इट इज नॉट एवरेज प्रॉफिट आई एम टेकिंग. सो इफ वो कहता कि एवरेज प्रॉफिट का हाफ करो, तो मैं डिवाइडेड बाय 4 करती. ठीक है, द वे ही इज टेलिंग मी इन द क्वेश्चन, सेम मैनर आई एम
solving it. So it comes to us 60,000. What entry you will be passing for goodwill? Bolo ji. Varinda. Capital debited. Who is dying? Ghanshyam is dying. So Ghanshyam's capital is to be credited. With which amount? Ghanshyam ka share kitna hai goodwill ka? 60,000. Done? आप चाहो तो सिर्फ यहां तक पहले कैलकुलेट कर लो. 160 आ जाएगा. 160 को 3/8 कर देंगे. उसके शेयर से मल्टीप्लाई करना है. सेकंड स्टेप में चाहे शेयर से मल्टीप्लाई कर लो. मैंने दोनों एक बार ही कर दिया. अब सेकंड पार्ट ऑफ द क्वेश्चन इज व्हाट? हिज शेयर ऑफ प्रॉफिट इन द ईयर ऑफ डेथ वाज टू बी कंप्यूटेड ऑन द बेसिस ऑफ एवरेज प्रॉफिट ऑफ पास्ट टू ईयर्स. मेरे पास क्वेश्चन में 4 सालों के प्रॉफिट है तो मैं लेटेस्ट वाले 2 साल लूंगी. लेटेस्ट मीन्स थर्ड एंड फोर्थ ईयर ओनली आई विल बी टेकिंग. ठीक है, फर्स्ट एंड सेकेंड ईयर आई विल बी लीविंग. मतलब लास्ट वाले लेने हैं 2 साल. 2 सालों के प्रॉफिट की एवरेज निकालना. मैंने निकाली, कितना बना? 40 + 80. लास्ट 2 ईयर्स ये है. डिवाइडेड बाय 2 इट कम्स टू मी 60,000. आपको नहीं लगता ये पूरे साल का प्रॉफिट है? आपने इसे टाइम से भी मल्टीप्लाई करना है, आपने इसे घनश्याम के शेयर से भी मल्टीप्लाई करना है. जब मैं टाइम से मल्टीप्लाई करूंगी तो हमने बिगिनिंग में डिस्कस किया 10 मंथ्स, 10 से मल्टीप्लाई 12 से डिवाइड, और घनश्याम का शेयर कितना है? 3/8, 5 पे गया. विल इट बी कैंसल्ड? 4, 25, 2, 1250, 1, 625 into 3, 0, 5, 7, 18,750. चेक करो, बिल्कुल ठीक है जी, मैचिंग विद द बुक. 18,750 इज द शेयर ऑफ प्रॉफिट विच घनश्याम विल बी टेकिंग फ्रॉम द फर्म. सो एज इट इज एन एस्टिमेटेड प्रॉफिट आई विल बी ट्रांसफरिंग दिस अमाउंट फ्रॉम P&L सस्पेंस अकाउंट. बुक में से चेक करो, P&L सस्पेंस अकाउंट डेबिटेड टू घनश्याम्स कैपिटल. ओके, अब क्यों ऐसा किया है? वैसे तो P&L सस्पेंस ओपन करना था, नीचे कुछ लिखा है. पास अनेसेसरी जर्नल एंट्री, ये भी टॉपिक मैंने आपको करवाया हुआ है. पास अनेसेसरी जर्नल एंट्री रिलेटिंग टू गुडविल एंड प्रॉफिट टू बी ट्रांसफर टू घनश्याम्स कैपिटल अकाउंट आल्सो शो योर वर्किंग्स क्लियरली. कहीं नहीं लिखा कि एंट्री आप कैपिटल अकाउंट से पास करो. आप ये भी कर सकते हो जो मैंने बोली है, P&L सस्पेंस अकाउंट डेबिटेड टू घनश्याम्स कैपिटल. आपकी बुक में उसने बताया हुआ है कि वेन टू पास द एंट्री विद द कैपिटल अकाउंट्स. लेट मी कम टू द बैक पेजेस. पेज नंबर 7.4. P&L सस्पेंस टू गेनिंग पार्टनर. ये रिटायरमेंट में था केस. व्हेन वी हैव टू पास द जर्नल एंट्री विद कैपिटल अकाउंट्स इफ द प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो ऑफ द रिमेनिंग और कंटिन्यूइंग पार्टनर चेंजेस. तो हमने P&L सस्पेंस टू डिसीज करना है. हाँ, फिर गेनिंग पार्टनर टू P&L सस्पेंस करना है. यही वाला केस लगना था. आई एम रिपीटिंग, when the ratio between the continuing partner change, तो हम जर्नल एंट्री क्या करते हैं? तब हम दो जर्नल एंट्रीज करते हैं, फिर उसे मर्ज करते हैं. देखना जरा कैसे. फर्स्ट एंट्री वी विल बी पासिंग P&L सस्पेंस अकाउंट डेबिटेड, जो यूजुअली किया करते थे, टू घनश्याम्स कैपिटल अकाउंट. दैट कम्स टू मी 18,750. Then we will be passing the entry gaining partner debited, that is Varinda in this case, to P&L suspense. Suspense pehli entry mein debit hua, dusri entry mein credit hua, so suspense is cancelled. Theek hai, isliye entry kya banegi? Varinda's capital account debited to Ghanshyam's capital. Wo nahi bolega ki yahan pe kaun sa case apply hoga. Whenever the continuing partner decides to change the profit sharing ratio, you have to pass this entry. Means उस केस में भी वही एंट्री रहनी है जो हमारी गुडविल की होती है. गेनिंग पार्टनर्स आर टू बी डेबिटेड एंड द डिसीज्ड पार्टनर इज टू बी क्रेडिटेड. ये मैंने आपकी नॉलेज के लिए बताया क्योंकि बुक में उसने हमें बताया. ईदर यू कैन पास दीज टू एंट्रीज और यू कैन पास ओनली सिंगल एंट्री, दैट इज गेनिंग पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट डेबिटेड टू डिसीज्ड पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट. एंड दिस एंट्री यू विल बी पासिंग
When in the question, he gives you the information that the continuing partner decided to change their profit sharing ratio. So this was the case of treatment of goodwill and profit, more comprehensive illustration. Now come to the next topic, revaluation or preparation of capital accounts and executor's account. First illustration seems to be very simple. 12th, dekho. Come at 12th illustration. कैसे कंबाइंड अकाउंट बनाएंगे? वैसे चार नंबर में क्वेश्चन आना है कैपिटल अकाउंट्स, मेरे हिसाब से सारे पार्टनर्स के नहीं पूछेगा, डिसीज पार्टनर का ही सिर्फ कैपिटल अकाउंट पूछेगा एंड ही विल आस्क फ्रॉम यू कैलकुलेट द अमाउंट ड्यू टू हिज एग्जीक्यूटर, मींस उसके एग्जीक्यूटर्स को अल्टीमेटली हमने कितना पैसा देना है वो कैलकुलेट करो. ठीक है, लेट्स सी 12th में देखते हैं क्या पूछता है. ए इज टू बी इज टू सी, 5:3:2. मैं यहीं पर रुकती हूँ क्योंकि बैलेंस शीट वाला क्वेश्चन है. सबसे पहले मेरे को ये देखना है बैलेंस शीट में कुछ डिवाइड करने को तो नहीं है. यस देयर इज, IFR इज देयर, WCR इज देयर, मींस इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व इज देयर एंड इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व इज देयर, वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व एंड इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व बोथ आर देयर. दोनों के अगेंस्ट जितना जितना हमारा यूज होगा वो उसमें ट्रांसफर कर देंगे और बाकी जो बचेगा सारे पार्टनर्स में उनकी ओल्ड रेशियो में डिवाइड होगा. व्हेन आई सी, यस मोस्ट कॉम्प्रिहेंसिव इलस्ट्रेशन ही हैज made, goodwill is appearing in the books of accounts, it means ki that is to be written off, done. जब पुरानी गुडविल हमारी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में अपेयर कर रही होती है और मैंने उसे राइट ऑफ करना होता है तो तीनों पार्टनर्स क्या होंगे, डेबिट और गुडविल क्या होगी, क्रेडिट. इट्स नॉट ओनली गुडविल विच आई एम राइटिंग इट ऑफ, आई हैव पी एंड एल अकाउंट बैलेंस दैट इज लॉस, इफ इट इज अपेयरिंग ऑन द एसेट साइड तो लॉस है, वो भी मेरे को पार्टनर्स में क्या करना है, डिवाइड करना है, साथ में एक डेट लिखी है पिछले साल का, है ना, मतलब 31 March 2020, इस साल का क्लोजिंग ईयर. Similarly, I have advertisement expenditure. Advertisement expenditure means that is a fictitious asset. So that is also to be written off. तीन चीजें balance sheet की asset side में और दो चीजें balance sheet की liability side में I need to write off. Done? Okay, who is dying? C is dying and the date of death he is giving in the question. That is 1st August 21. Our accounts are being closed on 31st March 21. Means पहली अप्रैल से लेके 31st जुलाई तक वो बंदा मेरा पार्टनर था. अप्रैल, मई, जून, जुलाई, 4 months का सारा हिसाब किताब करें. प्रॉफिट का शेयर है तो 4 महीने का देंगे, सिर्फ सारा हिसाब किताब का मतलब है प्रॉफिट का शेयर ही, क्योंकि गुडविल में हम टाइम पीरियड कभी कंसिडर ही नहीं करते. गुडविल में सिर्फ शेयर से मल्टीप्लाई करते हैं, शेयर ऑफ प्रॉफिट में टाइम से भी मल्टीप्लाई करते हैं और उसके शेयर से भी मल्टीप्लाई करते हैं. सी की ड्रॉइंग थी, कोई बात नहीं, उसने हमें दी हुई है 5000 पूरी ड्रॉइंग थी टिल द डेट ऑफ डेथ. So that drawing we will be transferring to his capital account. It was agreed between executors and the remaining partner that जिस बंदे की death हो रही है उसके nominees और बाकी जो remaining partners कौन है A और B में क्या decide हुआ कि हम goodwill की valuation करेंगे. चलो करनी शुरू करते हैं goodwill की valuation. जो जो वो बोलेगा मैं वही करूंगी. 2.5 years purchase of average profit of 4 years. Students in your box he is talking about 3 years profit done. Fourth year का loss है जो balance sheet में है. Will you agree? Fourth year का loss balance sheet में दे रखा है ना 75,000. Balance sheet की asset side में. तो इन तीनों सालों को मैं add करूंगी 75,000 बीच में से minus कर दूंगी because that is a loss. उसने भी ऐसा ही किया. 1,01,000 plus 14,000, 1,15,000, 1,15,000 plus 16,000, 131. में से 75,000 मैंने क्या किया, माइनस किया बिकॉज इन द फोर्थ ईयर देयर इज अ लॉस. एज आई एम टेकिंग द डाटा ऑफ 4 years आई एम डिवाइडिंग इट विद 4. डन. सो दिस विल कम टू यू 35,000. ये फर्म की गुडविल है. मेरे को किसका शेयर निकालना है, 2/10. सी का शेयर निकालना है. जब मैंने सी का शेयर निकाला 2/10 इट कम्स टू मी 7,000. डन. आगे क्या लिखा है, सेकेंड गुडविल की कैलकुलेशन हो गई एंड फॉर दैट आई नीड टू कैलकुलेट देयर गेनिंग रेशियो. क्वेश्चन में खुद कुछ नहीं कहा तो गेनिंग रेशियो किसके बराबर होगी, जिस बंदे की डेथ हो रही है उसको हाइड कर लो, सो गेनिंग रेशियो किसके बराबर होगी, 5:3 के. हाँ देखो आपकी बुक में लिखा हुआ है फर्स्ट नोट में गेनिंग रेशियो इज गोइंग टू बी 5:3. रूल है जैसे एडमिशन के केस में कहते थे, इफ एट द टाइम ऑफ एडमिशन द पार्टनर्स रेशियो डजंट गेट चेंज देन द सेक्रीफाइसिंग रेशियो यूज टू बी इक्वल टू old ratio. Same is the case here also. If at the time of death the remaining partners are not changing their ratio, then their gaining ratio will be equal to old ratio. But after hiding the deceased partner's share,
सो द गेनिंग रेशियो इन दिस केस इज 5:3. आपने डिवाइड करना है कौन कितनी कॉम्पनसेशन देगा, 5/8 and 3/8. डन. जब हम इसे 5/8 और 3/8 में डिवाइड करेंगे, फर्स्ट पार्टनर विल गिव द कॉम्पनसेशन 4/3/7/5 एंड द सेकेंड पार्टनर विल गिव द कॉम्पनसेशन 2/6/2/5. डन. तो एंट्री क्या होगी स्टूडेंट्स, ए'स कैपिटल अकाउंट डेबिटेड, गेनिंग पार्टनर डेबिटेड होने, बी'स कैपिटल अकाउंट डेबिटेड टू सी'स कैपिटल, गुडविल की कैलकुलेशन डन. सेकेंड पॉइंट पे आओ. अच्छा, बहुत अच्छा क्वेश्चन बनाया, मैक्सिमम पॉइंट उसने चैप्टर के कवर किए. सी'स शेयर ऑफ प्रॉफिट फ्रॉम द बिगिनिंग ऑफ द अकाउंटिंग ईयर टिल द डेट ऑफ डेथ, हम पहले से कैलकुलेशन कर चुके हैं, 4 महीने की होनी है. कैलकुलेटेड ऑन द बेसिस ऑफ एवरेज ऑफ 3 completed ईयर्स प्रॉफिट बिफोर डेथ. डेथ से पहले वाले 3 साल लेने हैं, ध्यान से देखना. डेथ से पहले वाले 3 साल, एक 21 लेंगे, एक 20 लेंगे और एक 19 लेंगे. ठीक है, 19 में आपका प्रॉफिट था 14,000, 20 में भी आपका प्रॉफिट था 16,000, लेकिन 21 में लॉस था, दैट्स व्हाई आई एम डिडक्टिंग. इन दोनों को जब मैंने टोटल किया तो 30,000 आया, राइट. 30 में से 75,000 माइनस किया तो 45,000 लॉस आएगा. ठीक है, अब उसने उसकी एवरेज बोली है, देखो जरा क्या करना है. सी शेयर ऑफ प्रॉफिट फ्रॉम द बिगिनिंग ऑफ द अकाउंटिंग ईयर टिल द डेट ऑफ डेथ बी कैलकुलेटेड ऑन द बेसिस ऑफ एवरेज ऑफ 3 इयर्स. ये 45,000 नेगेटिव बना, 45,000 नेगेटिव को 3 से डिवाइड किया, 15,000 लॉस बना. ये पूरे फर्म का है, मैंने बी के शेयर के साथ मल्टीप्लाई करना है 2/10, साथ में मैंने टाइम से भी तो मल्टीप्लाई करना है 4/12, 2 multiply. ठीक है, चलिए जी मैच करते हैं बुक से. 1,000 आ रहा है, चेक फ्रॉम योर बुक, यस 1,000 एंड दैट इज लॉस, दैट इज लॉस. अब स्टूडेंट्स एक बात पे मैं फिर से रुकूंगी, बिकॉज द रिमेनिंग पार्टनर्स दे आर नॉट डिसाइडिंग टू चेंज देयर रेशियो, इट मींस कि एंट्री पी एंड एल सस्पेंस के साथ आएगी, गेनिंग पार्टनर से नहीं आएगी क्योंकि उन्होंने रेशियो चेंज ही नहीं करी. ठीक है, तो एंट्री क्या बनेगी, बिकॉज इट इज अ लॉस, एंट्री बनेगी सीज कैपिटल अकाउंट डेबिटेड टू पी एंड एल सस्पेंस अकाउंट. देखो पी एंड एल सस्पेंस अकाउंट ट्रांसफर किया है ना उसके कैपिटल अकाउंट में, जर्नल एंट्रीज उसने पूछी नहीं, डेबिट साइड पे लिखा है ना उसने टू पी एंड एल सस्पेंस अकाउंट 1,000, थर्ड लास्ट आइटम. फिर थर्ड और फोर्थ पॉइंट हमारा किससे रिलेटेड है, रिवैल्यूएशन से रिलेटेड है, तो कोई बात नहीं, रिवैल्यूएशन अकाउंट वी आर गोइंग टू प्रिपेयर. आपसे क्या पूछा है, सीज कैपिटल अकाउंट बनाओ और सी के एग्जीक्यूटर का अकाउंट भी बनाओ. सी को बहुत सारी चीजें स्टूडेंट्स फॉर्म से मिलनी है. आई एम गोइंग टू पोस्ट ईच एंड एवरी आइटम इन सीज कैपिटल अकाउंट फॉर विच ही इज एलिजिबल. लेट्स प्रिपेयर सीज कैपिटल अकाउंट. रिवैल्यूएशन अकाउंट की जरूरत पड़ेगी, दैट वी विल बी प्रिपेयरिंग इन द वर्किंग नोट्स, बिकॉज डायरेक्टली इतनी सारी एडजस्टमेंट देने के बावजूद भी क्वेश्चन 4 marks का याना, बिकॉज अल्टीमेटली ही हैज आस्क्ड टू प्रिपेयर सीज कैपिटल अकाउंट, दैट्स इट. ठीक है, चलो बनाना शुरू करते हैं सीज कैपिटल अकाउंट. गुडविल की कैलकुलेशन वॉज इंपॉर्टेंट, शेयर ऑफ प्रॉफिट वॉज इंपॉर्टेंट हियर. रिवैल्यूएशन को छोड़ के बाकी सारी चीजें सी के कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर करेंगे. सीज कैपिटल अकाउंट. टुडे आई हैव विद यू 4th period ऑफ बिजनेस स्टडीज 2. सबसे पहले उसकी ओपनिंग कैपिटल, जब भी हम कैपिटल अकाउंट बनाया करते थे एडमिशन में भी रिटायरमेंट में भी, सबसे पहले ओपनिंग कैपिटल उतारते हैं भाई 37,000 बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन. देख के सी का ही बैलेंस उतारना, बी का मत उतार देना यहाँ पे. फिर मैंने बोला था वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व डिवाइड करने को है, और पूरे क्वेश्चन में वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व का कोई क्लेम नहीं दे रखा, इट मींस की होल अमाउंट आई एम डिवाइडिंग बिटवीन ऑल द पार्टनर्स, लेकिन ये तो मैं सिर्फ सी का बना रही हूँ, तो सी का शेयर कितना होगा, 35,000 का 2/10, 35,000 है कि 100 है, इट्स 100 का 2/10, 700 क्या लिखेंगे बाय WCR, 700 चेक करो कैलकुलेशन में, 700 ही है, यस 700 है. डन. उसके बाद इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व का थोड़ा सा सोचना पड़ेगा, बाय क्योंकि उसने इन्वेस्टमेंट की वैल्यू दे रखी है, इन्वेस्टमेंट की वैल्यू बुक्स में कितनी थी 3,000 और अब कहता है 4,200 हो गई. you know, अगर इन्वेस्टमेंट की वैल्यू पड़े पड़े बढ़ जाए तो IFR यूज नहीं होता. IFR इज ओनली टू बी यूज्ड व्हेन द मार्केट वैल्यू ऑफ द इन्वेस्टमेंट कम्स डाउन, इट मींस इफ देयर इज अ लॉस. यहाँ पे तो बैठे बैठा इन्वेस्टमेंट बढ़ रही है. डन. सो सारे का सारा इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व अनयूटिलाइज्ड होगा और सारे का सारा डिवाइड होगा, एंड यू नो अमाउंट ऑफ IFR इज ऑल्सो सेम.
3500, फिर से 3500 का 2/10 700, इट मींस कि होल अमाउंट वी आर डिवाइडिंग। देन हमने पहले से डिस्कस किया हुआ है बैलेंस शीट की एसेट साइड में गुडविल है, गुडविल वी हैव टू राइट ऑफ। एंट्री बनेगी ए डेबिट, बी डेबिट, सी डेबिट टू गुडविल। यहां पे सिर्फ सी का गुडविल का शेयर निकालो, गुडविल कितनी दे रखी है आपको 5000, 5000 का 2/10 1000 डन। एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंडिचर 1000, 1000 का 2/10 200। फिर इस साल का लॉस भी है, वो पी एंड एल अप्रोप्रिएशन में डाल रहा है, जरा देखो वो पी एंड एल अकाउंट में 75000 का 2/10 टू पी एंड एल, 75000 का 2/10 इट कम्स टू मी 15000। फिर हमने इसके गुडविल का शेयर निकाला है भाई, और गुडविल का शेयर मैंने क्या बोला था, ए और बी दोनों गेनिंग पार्टनर क्या करेंगे, इसे कॉम्पनसेशन देंगे बाय एज कैपिटल। एंट्री बनेगी A's capital account debited, B's capital account debited to C's capital. So by A's capital, by B's capital. कितना था 4375, 5/8 जब किया था 4375 2625 4375 2625 done. So ये goodwill का आ गया। अब हमने इसे profit में से भी हिस्सा देना है, और profit का share हम लोगों ने calculate कर लिया हुआ है। Profit नहीं आया था, loss आया था, क्योंकि दो सालों का प्रॉफिट था, थर्ड ईयर में 75000 लॉस था, सो देयर वाज अ लॉस ऑफ। ये पी एंड एल अकाउंट है जो आप राइट ऑफ कर रहे हो, जो बैलेंस शीट में गिवन है, ये 3 महीने या 4 महीने का उसका प्रॉफिट का शेयर है, पी एंड एल सस्पेंस अकाउंट दैट कम्स टू अस 1000 डन। उसके बाद मेरे को रिवैल्यूएशन अकाउंट का प्रॉफिट और लॉस निकालना है। फॉर दैट, फॉर योर कन्वीनियंस, आई एम प्रिपेयरिंग हियर रिवैल्यूएशन अकाउंट। बैठे बैठा इन्वेस्टमेंट की वैल्यू 3000 से 4200 हो गई। एंट्री बनेगी इन्वेस्टमेंट अकाउंट डेबिटेड टू रिवैल्यूएशन बाय इन्वेस्टमेंट, 1200 से वैल्यू बढ़ गई। फिर उसने क्या बोला, पेटेंट्स वर अंडर वैल्यूड बाय 17000, बढ़ा दो फिर पेटेंट्स की वैल्यू। इफ द पेटेंट्स वर अंडर वैल्यूड, तो पेटेंट्स की वैल्यू बढ़ाओ बाय पेटेंट्स। वेट फॉर इट्स आंसर, पेटेंट्स 17000, पेटेंट्स अकाउंट डेबिटेड टू रिवैल्यूएशन। मशीनरी वॉज ओवर वैल्यूड, तो उसे कम कर दो 3200 से, टू मशीनरी 3200। सो क्रेडिट साइड इज ग्रेटर 18200, 3200 बीच में से माइनस करेंगे, 15000 आपका क्या आएगा, प्रॉफिट आएगा भाई। उस प्रॉफिट को तीनों पार्टनर्स में डिवाइड करना है, बट आई एम रिलेटेड विद सी ओनली। सी का प्रॉफिट आएगा 15000 इंटू 2/10 बाय रिवैल्यूएशन। This will end your question. You will be getting the total of your credit side. You will be deducting the total of debit side from it. You will be having an answer which you will be transferring to C's executor account. जितना भी आए। फिर उसने बोला है इसका capital account बनाने के बाद C का executor account भी बनाओ। एक line का है वो। C के executor account में लिखेंगे by C's capital, जितना भी बैलेंस आएगा, और बाकी इसकी बैलेंसिंग फिगर होगी टू बैलेंस कैरी डाउन। जो आप अगर बैलेंस शीट का क्वेश्चन आता है डेथ में, तो आप बैलेंस शीट में सीज एग्जीक्यूटर अकाउंट लाइबिलिटी साइड पे अपेयर करवाते रहोगे जब तक उसकी पेमेंट नहीं हो जाती। सो दिस वॉज द एंड, एंड दैट इज द मोस्ट कॉम्प्रिहेंसिव एलिस्ट्रेशन ऑफ द चैप्टर, वेयर बाय वी लर्न हाउ टू कैलकुलेट द अमाउंट ड्यू टू द एग्जीक्यूटर्स, राइट। सो दिस टाइप क्वेश्चन यू हैव टू prepare for your exams too. You have so many questions for your practice. So one or two illustration I will be solving more, and then I have to tell you about section 37 of Partnership Act 1932. Okay, one more day we will be using for death, kyunki kal hamare do period hai. Done.